एक और खूबसूरत दिन के लिए शुक्रिया। अपना दिन शुरू करते हैं भगवान को प्रणाम करते हुए। हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर न्यू व्लॉग। आज हमने ब्रेकफास्ट में बनाया है पोहा। इसमें क्या डालोगे? इसमें कुछ भी नहीं बेटा, मम्मा ये तो बना हुआ है। बट उसमें एक ही चीज डालते हैं, है ना। ये चलो। चलो मैं लेके चलूँ आपको ब्रेकफास्ट। मैं लेके चलती हूँ, आपसे गिर जाएगा। नहीं नहीं नहीं, आपको आप वापस जाते हो? आपको लेट हो रहा है। नहीं नहीं मिशी, आप नहीं जाओ, मम्मा आपको मिस करेगी। प्लीज मिशी। अच्छा अगर जा रहे हो तो कैब ले जाओ फिर, ठीक है। आपको कफ हो रही है ना। क्यों जाना पड़ेगा? लेट हो रहे हो? लेट? क्या बोल रहे हो, बोल के बताओ। आई लेट नहीं, आई एम लेट। ज्यादा टाइम लगेगा, पर बाहर तो बहुत ठंड है। वो कितनी कफ हो रही है, आप कैसे जाओगे आज? आज आप ऑफिस मत जाओ मिशी। बाय। अच्छे से बाय करो पापा को। बाय। बोलो पापा, सी यू इन द इवनिंग। Love you too. बाय। आइए मिशी का फ्रूट टाइम। और मिशी के साथ पापा भी आया है और ये टेडी भी आया है। इनको भी खिलाओगे आप? अच्छे से च्विंग करो। मिशी फर्स्ट सिट प्रॉपर्ली, अच्छे से बैठो बेटा। यस, हेलो बोलो, व्लॉग में सबको हेलो बोलो। हेलो, मैं पपाया खा रही हूँ। हेलो, मैं पपाया खा रही हूँ। पपाया। बेबी आई है। धूप आई है आज? हाँ। बोलो, आज दिल्ली में बहुत अच्छी धूप आई है। आज दिल्ली में बहुत अच्छी ये आई है धूप। है ना मिशी? थोड़ी सी खांसी है बट आप ठीक हो जाओगे, क्योंकि हम लोग मेडिसिन ले रहे हैं ना। और मिशी गुड गर्ल है, वो फ्रूट्स भी खाती है, राइट? पेपा क्या क्या क्या? नन्ही परी नहीं खाती। नन्ही परी छोटी है ना अभी। पेपा आप खाते हो फ्रूट्स? टेडी आप खाते हो फ्रूट्स? ये नहीं खाते कुकू। आलू पापा, आलू पाथा, आलू पाथा, आलू। और आपकी मम्मा क्या बनाती है? हुआ। हुआ? अच्छा, और और
करोगी? आप बोल रहे थे कि मम्मा मेरे बर्थडे पे क्या करेंगे, तो आप बताओ आपने क्या प्लानिंग किया है बर्थडे के लिए? दुबई। क्या? दुबई। आपको दुबई जाना है? हाँ, बट पासपोर्ट तो आपका बना ही नहीं है। अभी बनाए। अभी अभी पापा बनाएंगे। अच्छा, पापा बनवाएंगे अभी? बट कल तो आप कह रहे थे कि मम्मा मैं पार्टी कर लूंगी। आप बोल रहे थे कि मम्मा मैं हाउस पार्टी कर लूंगी। वो छत पे करूँगी। क्या? छत पे। छत पे कर लोगे? हाँ, ये भी एक अच्छा आइडिया है। ऐसे करते हैं, ऐसे, और अब खाओ। अगर हैंड से करोगे तो उसमें जर्म जाएंगे। ठीक है। जर्म्स होते हैं ना बहुत सारे। मम्मी खाने क्या पपाया नहीं खाता। ईशान भैया पपाया नहीं खाता? नहीं। अच्छा, क्या खाता है फिर? वो एप्पल फिर नहीं खाता। भैया स्ट्रॉबेरी खाता है। तो मेरे नानू को हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे नानू। आप नानू को हैप्पी बर्थडे बोल रहे हो, नानू बोलेंगे थैंक यू मिशी। हैप्पी बर्थडे नानू। थैंक यू मिशी, ऐसे बोलेंगे ना नानू। तो आज नानू के बर्थडे पे क्या कर रहे हो आप? वो दोनों ले लिया। नहीं नहीं बेटा, नहीं, दोनों नहीं। मामा मैंने कर दिया। वाओ, शो मी योर प्लेट। अपनी प्लेट दिखाओ। अभी रुको। वेरी गुड। लो हैंड। अच्छा, और भी है, हैंड भी वाइप करके दिखाओ सबको कि आप कैसे हैंड वाइप करते हो। ये लो। मम्मा गंदा है। नहीं, ये साफ है। हाँ, फेस भी वाइप करो। गुड, हैंड अच्छे से वाइप करो, अच्छे से वाइप करो। वेरी गुड, अच्छे से खोल के अच्छे से हैंड वाइप करो, फिंगर्स भी वाइप करो। ओम नमः शिवाय। अब मुझे मीठी बोला, मीठी ताओ। मैं ऐसे बोलूं? हाँ, कैसे बोलो एक बार बताओ। मीठी ताओ। ठीक है, मैं बोलती हूँ। मम्मा मैं बात से दो। हाँ, आप जाओ। मिशी वेयर आर यू? मिशी वेयर आर यू? आप पूरे गंदे में छुपे हो बेटा। Here I am. मम्मा आप अब मैं छुपूं? हाँ। ठीक है, अब आप मम्मा को ढूंढना, ठीक है? चलो, यहीं पे रुको। सुनो, क्या? क्रॉक्स? हाँ, क्रॉक्स पहनो। चलो, बोलो अब हम नीचे जा रहे हैं। हम लेते जा रहे हैं। ये वाला पैर है इसमें। मिशी, दिखाओ आप मम्मा को कैसे हेल्प करते हो। आप ही खुद से लेके उतरोगे? वेरी गुड मेरा बेटा। लेकिन आप ये मम्मा को दे दो, आप गिर सकते हो, है ना, आप छोटे हो अभी। हाँ, आप ये लेके उतर जाओ, ठीक है? चले? टॉय भी दे दो, टॉय भी दे दो इसमें। अच्छा, टॉय लेके उतरोगे, चलो फिर। बाय। चलो। हाँ, मैं भी चल रही हूँ। नहीं बेटा, आटा नहीं। पापा के लिए नहीं, पापा अभी लंच नहीं करेंगे, पापा डिनर करेंगे। अभी तो वो गए हुए हैं ना। आज मिशी के लिए आलू गाजर मटर की सब्जी बनाई है लंच में। आज कुछ हैवी ब्रेकफास्ट नहीं हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो आज लंच भी करा लेते हैं। यूजुअली क्या होता है, विंटर्स में सब हैवी लंच हैवी ब्रेकफास्ट हो जाता है, उसके बाद फिर
लंच स्किप हो जाता है, लेकिन आज पोहा खाया था तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको लंच करा देती हूँ। चलो मिशी आ जाओ बेटा, लंच करते हैं। देखो फ्रेंड्स, ये क्या कर रही है। क्या कर रहे हो आप? ये सारा गंदा कर रहे हो। क्या कर रहे हो? जाते हैं ना, क्या कर रहे हो? इसमें ये मच्छी जाते हैं ना, इसमें कर देते मिर्च। चलो ठीक है, अभी पहले आप अपना लंच फिनिश कर लो, उसके बाद आप बना देना। किसके लिए बना रहे हो वैसे ये रोटी? किसके लिए बना रहे हो? हाँ फ्रेंड्स, आप लोग भी हमें कमेंट करके बताना, क्या आपके घर के भी छोटे छोटे बच्चे ऐसे ही आटा लेके रोटी बनाने की जिद करते हैं क्या? मिशी तो दोनों टाइम यही कहती है, मम्मा आटा दे दो, मुझे क्या बनानी है? रोटी बनानी है। काऊ की रोटी बना रहे हो? वाह मेरा बेटा। किसकी रोटी बना रहे हो? काऊ की मम्मा ने बना दी थी मॉर्निंग में। वहाँ से है ना, वहाँ से लेके आई हूँ। अच्छा ठीक है, चलो अब आप लंच कर लो। हेलो फ्रेंड्स, ये है मिशी का डिनर। आज डिनर में दलिया बनाया है क्योंकि मिशी को खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। आपको आवाज़ भी आ रही होगी, आज वो बहुत ज़्यादा खांसी कर रही है, तो मुझे लगा कि इसको थोड़ा लाइट ही देती हूँ। ये दूंगा मैं नानू को। ये दोगे नानू को? अच्छा क्यों? नहीं चली। अच्छा आप अपना दलिया ठंडा करो पहले। कैसे ठंडा करते हैं? ये देखो फ्रेंड्स, डिनर हो गया है। अब इसने अपने टॉयज वगैरह फैला के और अपनी मेकअप किट ओपन की है। क्या कर रहे हो आप मिशी? मम्मा है अभी देखो ना मेरा तो हो गया ना, अब देखो ना। ओहो वाओ मिशी, हमें नहीं पता था आप मेकअप आर्टिस्ट भी हो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर व्लॉग। आई होप आपको हमारा व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा व्लॉग पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास भी कोई आइडियाज़ है तो आप हमारे साथ शेयर करें कि मैं मिशी को क्या क्या एक्टिविटी और करा सकती हूँ। थैंक यू सो मच। वन मोर इम्पॉर्टेंट अपडेट, हमारा व्लॉग एवरी मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को मॉर्निंग 10 o'clock आता है, तो प्लीज़ हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। थैंक यू।